अगर आपको खांसी आ रही है और इतनी तेज़ खांसी आ रही है कि खांसी रुकने का नाम ही नहीं ले रही है, तो या फिर आपके बच्चों को आ रही हो, किसी को भी आ रही हो, तो उसके लिए हम आपको एक ऐसी दवाई बताएंगे जो कि आपकी खांसी को तुरंत ही बंद करेगी, चाहे बच्चों की खांसी हो या आपकी खांसी हो। बहुत ही अच्छी दवाई है। हाय एवरीवन, मैं हूँ मीनू और आप देख रहे हैं मेरा चैनल माय हॉबीज कृष्णा। तो चलिए चलते हैं, बताते हैं क्या है वो दवाई। जी वो दवाई है विक्स। जी हाँ, विक्स बहुत ही काम की चीज़ है। आपको अगर खांसी आ रही है तो विक्स आप लगाएंगे, और किस तरह से लगाना है वो हाँ आपको बता रहे हैं अभी। अगर आपकी खांसी आ रही है तो आप ये विक्स वेपोरेब ले लीजिए, और अगर आपके बच्चों को खांसी आ रही है तो ये बेबी विक्स आती है एक विक्स वेपोरेब, आप उसको ले लीजिए। आप बच्चों को इस विक्स को लगाइए। विक्स को आप ले लीजिए और तलवों में खूब अच्छी तरह से रगड़ दीजिए। चाहे बच्चों के तो बच्चों का रगड़ दीजिए, अगर आपके है या किसी आपके घर में बड़े बूढ़े के है तो उसके आप अच्छी तरह से, किसी की भी हो, अच्छी तरह से खूब रगड़ देना है तलवों में। और हाथ की हथेलियों में भी खूब अच्छी तरह से रगड़ दीजिए विक्स को। थोड़ी सी विक्स गले में भी लगा दीजिए और आप देखिए बिल्कुल जादू की तरह खांसी आपकी तुरंत बंद हो जाएगी। आपकी हो या चाहे जिसकी भी हो, खांसी बिल्कुल बंद हो जाएगी और आप पूरी रात चैन से सो सकेंगे। रात हो या मतलब किसी भी टाइम खांसी आ रही हो, उस टाइम आपकी खांसी तुरंत बंद हो जाएगी। और खांसी ही नहीं, अगर आपके बच्चे को सर्दी हो गई है तो आप विक्स को थोड़ा सा हाथों में लगा लीजिए, तेल लगा लीजिए सरसों का, और पूरे शरीर में उसको रगड़ दीजिए, मतलब मालिश जैसे कर दीजिए। और आपके इस बच्चे की सर्दी बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगी। आप देखिए किस तरह से जादू जैसा बिल्कुल काम करेगी। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, पास में बनी बेल आइकन घंटी को जरूर दबाइए, जिससे मेरे आने वाली वीडियो आपके पास पहुंच सके। थैंक यू।